तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको लखीमपुर खीरी से दिखा रहे हैं, जहां नगर मैलानी के थाना के निकट स्थित इंडियन बैंक मैलानी में रात लगभग 8:30 बजे अचानक बैंक में साइलेंसर लगा आयरन बजने की काफ़ी मात्रा में लोग व थानाध्यक्ष देवेंद्र कुमार गंगवार हमरा पुलिस कर्मचारियों सहित बैंक पर पहुंचकर सायरन बजने की सूचना तत्काल बैंक के शाखा प्रबंधक को दी गई। अचानक सायरन बजने की वह शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है।